अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं अलीगढ़ बजीज़ एंड फिंचेस चैनल को और मेरा नाम है आसिम पठान। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि बजीज़ और ज़ेब्रा फिंचेस के अंदर इन दोनों का अगर कंपेयर करा जाए तो सबसे ज़्यादा ब्रीड कौन करता है, सबसे ज़्यादा एग और बच्चे कौन निकलता है। तो इस टॉपिक पर हम बात करेंगे कि पूरे साल में सबसे ज़्यादा अंडे और बच्चे वगैरह कौन देता है। तो इस टॉपिक को हम कवर करेंगे इस पूरी वीडियो में। तो इसके ऊपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आप बने रहिए हमारी वीडियो के साथ और लास्ट तक वीडियो देखेंगे तो आपको एक एक बात समझ आएगी। अक्सर लोग क्या करते हैं कि बीच में से वीडियो छोड़ देते हैं या फिर स्किप कर करके देखते हैं, तो उनको पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती है। पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए आपको मेरी वीडियो लास्ट तक देखनी होगी और एक बार वीडियो देखेंगे तो आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। दोस्तों, बजीज़ के बारे में आप जानते होंगे कि बजीज़ ऑस्ट्रेलिया का एक पैरट है और ये जो पैरट है वर्ल्ड का सबसे स्मॉलेस्ट पैरट में आता है। इससे छोटा कोई पैरट नहीं होता वर्ल्ड के अंदर, ये सबसे छोटे पैरट में आता है। उसी तरीके से ज़ेब्रा फिंच आपने देखी होगी, ये फ़ोटो आपके सामने ज़ेब्रा फिंच का आ रहा है। ज़ेब्रा फिंच जो है ये सबसे स्मॉलेस्ट बर्ड है, ये फिंच में आती है। ये भी एक स्मॉलेस्ट बर्ड में आती है और ये अफ्रीकन बर्ड कहलाती है। दोस्तों, बजीज़ का जो रेशो है वो 2 से लेके 6 और 7 अंडे देने का है। वो 2 से लेके 6 या 7 अंडे देता है, उसमें से वो 4 चिक्स 5 चिक्स निकाल लेता है, कभी 3 चिक्स निकालता है, तो कोई पेयर ऐसा होता है जो 6 चिक्स निकालता है, 7 निकालता है। दोस्तों, अगर आप बात करें ज़ेब्रा फिंचेस की, तो ज़ेब्रा फिंचेस का जो रेशो है एग देने का वो 3 से लेके 8, 9, 10 तक देने का है। वो 10 और 11 एग तक दे देते हैं। उसी तरीके से उनके बच्चे भी निकलते हैं। तो उसका जो बच्चों का जो रेशो माना गया है वो 5 और 5.5 का रेशो माना गया है। यानी कि अगर आपने फिंचेस के 10 पेयर रखे हुए हैं तो आपको 50 चिक्स आराम से मिल सकते हैं 10 पेयर से। और उसी तरीके से अगर आपने बजीज़ के 10 पेयर रखे हुए हैं तो उसका जो रेशो माना जाता है वो 30 से 35 बच्चे निकलने का माना जाता है। यानी कि 3 साढ़े 3 बच्चे के हिसाब से तो आपको बजीज़ से 30 या 35 चिक्स मिल जाएंगे आसानी से 10 पेयर से। और फिंचेस के 10 पेयर रखे हुए हैं तो आपको 40, 50, 55 चिक्स तक मिल जाते हैं। इस बात से दोस्तों अंदाज़ा साफ है कि बजीज़ के मुकाबले फिंचेस ज़्यादा चिक्स निकालते हैं और जल्दी जल्दी चिक्स निकालते हैं। तो मैं आपको बताऊं, इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है, यानी कि जब वो फिंचेस एग ले करती है अपने नेस्ट में, तो उसके जो बच्चे निकलना शुरू होते हैं वो 11 से लेके 12-13 दिन में बच्चे निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। यानी कि 10 दिन के बाद से आप देखेंगे तो बच्चे निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा जो दिन लगते हैं उनको 13 दिन लगते हैं। 13 दिन तक सारे बच्चे निकल जाते हैं। उसी तरीके से अगर हम बजीज़ को देखेंगे तो बजीज़ के जो बच्चे निकलते हैं वो 18 दिन के बाद से निकलना स्टार्ट होते हैं। 18 दिन, 20 दिन, 22 दिन, 23 दिन, यानी कि 22-23 दिन तक लग जाते हैं बजीज़ के बच्चे को निकलने में। और फिंचेस के बच्चों को 12-13 दिन लगते हैं, यानी कि 10 दिन कम लेती है फिंच बजीज़ के मुकाबले। उसी तरीके से दोस्तों फिंचेस का जो बच्चा होता है वो सेल्फ होने के लिए और सारे फैदर जो आ जाते हैं उड़ने लायक बनने के लिए उसको 25-26 दिन लगते हैं। 25-26 दिन में वो पूरा तैयार हो जाता है बच्चा। और अगर फिंचेस का मुकाबले बजीज़ को देखा जाए तो बजीज़ का जो बच्चा होता है वो 40-42 दिन लगते हैं उसको पूरा रेडी होने में। दोस्तों, आप हिसाब लगा लीजिए कि 10 दिन तो बच्चा निकलने में लगेंगे और 25 दिन करीब बच्चा बड़ा होने में। तो यानी कि 25 और 10 35 दिन मान लीजिए। चलिए 5 दिन और ऐड कर दीजिए, तो इसका मतलब ये है कि 40 दिन के अंदर पूरा का पूरा इसका टाइम पीरियड चला, 40 दिन। और अगर बजीज़ का देखा जाए तो 20 दिन बच्चा निकलने में लगेंगे और 40 दिन बच्चे को बड़े होने में, यानी कि 60 दिन। 60 दिन और 40 दिन में हिसाब लगा लीजिए कि पूरा 60 दिन ले रहा है बजीज़ एग से लेकर बच्चे को तैयार करने में, और फिंच ले रहा है पूरे 40 दिन। तो 20 दिन का हिसाब बजीज़ पे ज़्यादा बैठ रहा है, यानी कि बजीज़ जो है ज़्यादा टाइम लेता है बच्चे निकालने में और फिंच कम लेता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि कौन ज़्यादा ब्रीड करता है, कौन सबसे फास्ट ब्रीड करता है। तो फिंच को हम कहेंगे कि फिंच ज़्यादा ब्रीड करता है बजीज़ के मुकाबले, बजीज़ कम करता है। अब दोस्तों बात आती है इसके प्राइस की। बजीज़ का और फिंचेस का जो प्राइस होता है वो 100 रुपये का हमेशा इसमें फ़र्क रहता है। यानी कि बजीज़ हमेशा 100 रुपये महंगा होता है एक पेयर के हिसाब से। तो 100 रुपये कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। अगर एक पेयर के हिसाब से ज़्यादा ले रहा है, बजीज़ पैदा भी कम हो रहा है फिंच के मुकाबले। और डाइट देखी जाए तो डाइट में फिंच का डबल खाता है बजीज़, यानी कि जस्ट डबल डाइट लेता है फिंच के मुकाबले। फिंच की डाइट कम होती है, बजीज़ की डबल होती है, ज़्यादा होती है।
तो बजीज़ खा भी ज़्यादा रहा है और फिंच के मुकाबले टाइम भी ज़्यादा ले रहा है ब्रीड में और चिक्स भी कम निकाल रहा है। और फिंच जो है टाइम भी कम ले रही है, चिक्स भी ज़्यादा ले रही है, आपको चिक्स भी ज़्यादा देगी और खाएगी भी कम। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कौन ज़्यादा ब्रीड कर रहा है, कौन अच्छी ब्रीड कर रहा है और कौन ज़्यादा प्रॉफिटेबल बर्ड है। अगर आप किसी से अच्छा पेयर लेते हैं बजीज़ का और अच्छा पेयर फिंच का लेते हैं तो फिंच का आपको 400 रुपये का बहुत अच्छा पेयर मिल जाएगा। फिंच का 400 साढ़े 400 रुपये का बहुत अच्छा पेयर मिल जाएगा अगर आप अच्छी शॉप से ले रहे हैं और अच्छा हेल्दी पेयर है वो। और अगर आप बजीज़ का बहुत अच्छा पेयर ले रहे हैं, मैं वो बात नहीं कर रहा जो सड़े हुए बजीज़ आते हैं, मोस्टली मैंने देखे हैं छोटे छोटे साइज़ होते हैं, बीमार होते हैं, मोशन लगे हुए होते हैं, सूखे सूखे से बजीज़ होते हैं, मैं उनको बजीज़ नहीं मानता हूँ। उनको तो मैं एक तरीके से रद्दी और बेकार चीज़ मानता हूँ दोस्तों, ना मैं लेता हूँ ना मैं किसी को ख़रीदने देता हूँ ऐसी चीज़। मैं बात कर रहा हूँ हेल्दी बजीज़ की। जैसे मेरे पास बजीज़ हैं इस तरीके के, अगर आप बजीज़ कहीं अच्छी शॉप से लेते हैं तो आपको 500 से लेकर 600 तक का अच्छा पेयर मिल जाएगा। तो आप जब भी लें हेल्दी बजीज़ और हेल्दी फिंचिस लें और सस्ते के चक्कर में बेकार चीज़ कभी ना लें, क्योंकि वो बेकार चीज़ आपके घर आएगी और 15 से 20 दिन में मर जाएगी। अच्छी चीज़ लें जो कि उसका जो लाइफ स्पैन है वो भी अच्छा रहे और ब्रीड भी वो आपको टाइम पे देता रहे। ख़राब जो चीज़ होती है वो ब्रीड भी नहीं देती अच्छी, यहाँ तक कि वो ब्रीड तो बहुत दूर की बात होती है, ब्रीड करते ही नहीं है। शिकायतें मुझे मिलती हैं कमेंट बॉक्स में लोगों की कि भाई हम वहाँ से लाए थे वहाँ से लाए थे, छोटे छोटे साइज़ होते हैं बजीज़ के और ज़ेब्रा फिंचिस के, वो ब्रीड ही नहीं करते। दोस्तों बजीज़ और फिंचिस का जो सबसे बड़ा कारोबार है वो कोलकाता में है। कोलकाता से मोस्टली ब्रीडिंग होती है और वहीं से सबसे ज़्यादा सप्लाई होती है पूरे और ओवर इंडिया के अंदर। यहाँ तक कि इंडिया से बाहर भी माल जाता है वो सब कोलकाता से जाता है। कोलकाता में जो मेरी मोस्टली लोगों से बात होती है, जो ब्रीडर्स हैं वो ज़्यादातर प्रीफर जो करते हैं वो ज़ेब्रा फिंचिस को रखना ज़्यादा प्रीफर करते हैं, क्योंकि उनका मानना ये है कि ये फिंचिस जो है खाता भी कम है और बच्ची भी ज़्यादा देता है। दोस्तों जहाँ तक मैं समझता हूँ कि मैंने आपको बहुत सही इन्फॉर्मेशन दी है और बिल्कुल एक्यूरेट और बिल्कुल ठीक इन्फॉर्मेशन दी है। तो जिस तरीके से आपको इन्फॉर्मेशन मिली है दोस्तों उस तरीके से आप मेरी वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और अच्छी नहीं लगी हो तो बताइएगा कि कहाँ कमी थी ताकि मैं उसको सुधारूँ। और दोस्तों मैं आपके लिए रेगुलर वीडियोज़ ला रहा हूँ आजकल, आपको जल्दी जल्दी वीडियो मिल रही हैं टाइम टू टाइम। तो दोस्तों इसी बात पर एक लाइक तो बनता है। और दोस्तों कोई बात समझ नहीं आई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, वीडियो कैसी लगी है उसके बारे में भी कमेंट में बताइएगा। अगर जिसने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो, जो नए व्यूवर्स हैं वो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लिएगा ताकि टाइम पर आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आपको हर इन्फॉर्मेशन टाइम पर मिलती रहे। तो चलते हैं दोस्तों, अगली वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।